अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और आपके बर्ड्स भी खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके और हमारे बर्ड्स में बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला आपके और हमारे बर्ड्स को नज़र बद से महफूज रखे। दोस्तों वीडियो तो नहीं बनाना चाहता था, लेकिन इंशाअल्लाह आप बनाएंगे, क्योंकि नाउमीदी इतनी फैलाई गई कि लोगों ने अपने पूरे शेड औने पौने बेच दिए, नुकसानात उठाए और अपने पूरे शेड ख़त्म कर दिए। तो अब हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला कि ऐसी वीडियो बनाएं कि जिसके अंदर जो है पेयरिंग, जो हमारे पास ऐसे बर्ड्स बचे हुए हैं जिनकी अब कीमत नहीं रही मार्केट में, तो उनकी पेयरिंग करेंगे इंशाअल्लाह ताला। उससे अच्छे बर्ड्स इंशाअल्लाह साल 2 साल की जो है वर्किंग के बाद आएंगे। और उसके साथ आपको रेट, जो असल मसला है रेट, उस पर भी इंशाअल्लाह गुफ्तगू होती रहेगी। और उसके साथ दूसरी बात यह है कि एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, कौन सा बर्ड एक्सपोर्ट होता है, कौन सा नहीं होता, बाहर के क्या रेट हैं, इंडिया में क्या रेट हैं, बांग्लादेश में क्या हैं, फिलिपाइन में क्या हैं, मिडिल ईस्ट में क्या हैं, तो उस रेट पे भी इंशाअल्लाह ताला हम बात करते रहेंगे इंशाअल्लाह। तो ये सारी बातें करेंगे और इंशाअल्लाह ताला ये नाउमीदी जो फैलाई गई है इतनी तरतीब से और बहुत ज़्यादा, तो उसको इंशाअल्लाह ख़त्म करेंगे हम। बिल्कुल वो जो छक्के चौके जिस दौर में चल रहे थे वो नहीं चलेंगे। अब जो है ना रेट वही मिलेंगे कि आपको कम से कम थोड़ी बहुत अर्निंग ज़रूर होगी, लेकिन बर्ड्स का काम इतना बुरा भी नहीं हो गया कि जो है ना उसे डिग्रेड किया जाए और नाउमीदी फैलाई जाए और बिल्कुल उस पर ऊपर वीडियो बना के ये कितने का लिया था, इतने का बिक गया, इतने का लिया था, इतने का बिक गया। तो इस नाउमीदी को इंशाअल्लाह ताला ख़त्म किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इंशाअल्लाह जुड़े रहेगा हमारे साथ। ये पहली वीडियो है, सिर्फ तारुफ के लिए वीडियो मैंने डाल दी ताकि लोग जुड़ जाएं।